ये यहाँ पे वेल्डिंग हट गई है, वेल्डिंग लगवाने जाना है। नीचे प्लेट यहाँ पे हटी हुई है, लगाते हैं। बहुत ही ज़्यादा आवाज़ कर रहा है वेल्डिंग, तो आवाज़ कर रही है पत्ती बहुत ज़्यादा, पीछे से बैक से टक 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 आवाज़ आ रही है। इसको ठीक कराना होगा, तो वेल्डिंग कराने चल रहे हैं। अभी देखना भी होगा कहाँ पर है अपने शॉप, वेल्डिंग शॉप चेक करनी होगी कहाँ पर है। और मेरा टायर भी पंचर है, पंचर दिखाऊं तो ये यहाँ पे कील लगा हुआ है, इसको भी निकालना होगा पंचर को। दो काम हो गए, वेल्डिंग के और पंचर के। चलो देखते हैं। बोला था भैया को। ये ले थोड़ा यूं एक बार ऐसे कर लेते हैं। ठीक है, हो गया। अब नहीं जाएगा, सही हो गया। हाँ अभी तो है, ये चल जाएगा। ये रहा, ये ना ये लगा हुआ कील। हाँ अभी तो चल जाएगा, खैर बाकी तो करवाएंगे इसको। वाह ज़्यादा बड़ा नहीं है। कितना बड़ा है? छोटा मोटा भी नहीं गया। रिम के भी टच कर गया होगा। वाह हाँ डलवाएंगे।
है, लग चुका है पंचर। अब चला गया, पंचर लग चुका है। अब ठीक लग रहा है, हमारा वेल्डिंग होगी, पंचर लग चुका है, कोई प्रॉब्लम नहीं, गाड़ी चला।